कल के दिन मुझे किसी की रोने की आवाज आ रही थी, चिल्ला चिल्ला के। ऑडियो जंगल। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कायनात दीवाल। आप सबका मेरे चैनल कायनात दीवाल में स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई अब खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। और मैं भी आप सबकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल अच्छी हूँ। हाँ, अच्छी तो हूँ मैं, क्योंकि हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, इसलिए मैं अच्छी हूँ। मुझे बस थोड़ी सी तबीयत बिगड़ गई है, मुझे ज़ुकाम सा है और गला बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, जिसकी वजह से मैं बोल नहीं पा रही हूँ। और मुझे बुखार हो रहा है। सुबह से तबीयत सही नहीं है, सुबह से मैं लेटी हुई थी, हिम्मत नहीं हो रही थी डॉक्टर के पास जाके दिखाने की। लेकिन अब रात में ज़्यादा ना हो जाए, इसलिए अभी जा रही हूँ मैं डॉक्टर के पास दिखाने के लिए। और इसी वजह से आज मेरा कुछ व्लॉग अच्छा नहीं बना, सॉरी। इतनी मुश्किल से हॉस्पिटल तो हम चले ही गए थे डॉक्टर को दिखाने के लिए, क्या करते, जाना ही पड़ता। दोपहर से ही हम परेशान थे, पूरे दिन हमारी हिम्मत नहीं हुई, पर रात में गए तो वहीं से आते हुए हमको इतना दर्द हो रहा था बदन में, बड़ी मुश्किल से हमने गाड़ी चलाई। और फ्रेंड्स, हमारी तबीयत को तो कुछ भी हुआ हो, माँ ऐसी होती है कि उसकी तबीयत को कुछ भी हो, पर जो रूटीन है घर के वो तो चलते ही रहते हैं। तो फराज को कुछ लर्न भी कराना था, स्कूल वर्क था उसका, ज़रूरी था, तो मुझसे बैठा नहीं जा रहा था, इतनी तकलीफ़ हो रही थी, पर फिर भी उसको करवाया हमने, क्योंकि करवाना ज़रूरी था बच्चे को। और फराज को भी कोल्ड और कफ था, तो उसको भी मेडिसिन लेके आए थे हम, तो उन्हें भी हमने मेडिसिन दी। और यही तो मेरा राजा बेटा है, मस्त, अल्लाह का शुक्र है, अच्छे से खा ले रहे हैं। आई मम्मा की एक्टिंग देखना, नाटक दवाई खाने में। ये मम्मा करेगी। खा ली? अरे वाह, शाबाश। एक लो, एक खाना है, एक रख दो उसी में। ये लो वाटर। अरे मेरी जान, मम्मा कैसे करेगी अब? अल्लाह, अरे अल्लाह। दादी की याद, दादी ऐसी खांसी रही थी। दादी ऐसी बोलती थी, दादी ऐसी बोलती थी। ओके, मैं बताऊं ना आपको कल रात तक ऐसे आपको बच्ची नहीं। हाँ सही में, इतनी खामोशी, इतने सन्नाटा घर में। अच्छा फ्रेंड्स, ये लास्ट कैप्सूल है मेरा। तो मैं गुड्डा टिडिंग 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 टिडिंग। और ये तोप चढ़ गई। अरे अल्लाह, नशे से चढ़ गई, ओए पूरी नशे से चढ़ गई। तो फ्रेंड्स, बच्चे लोग सो गए हैं और मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई है। और मैं तो भूल ही गई थी कि अभी मैंने अपने ब्लॉग का एंड भी नहीं किया है, और मैंने कुछ भी अभी एडिटिंग नहीं की है, हो ही नहीं रहा है मुझसे। दवाई खा के मैं लेट गई थी। तो अब मैं आप लोगों से अलविदा कहने के लिए आई हूँ। आप लोग अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए, सेफ रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और मेरे व्लॉग देखते रहिए अच्छे वाले। ये वाला कभी कभी चलेगा, इंशाल्लाह कल तक ठीक हो जाऊंगी। तो अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय।